रहमान इस रहमान फार्म हाउस की टीम आज आपके लिए एक प्रोग्राम बनाने जा रही है जो कि हैज़रो संडे बर्ड्स मार्केट में यूएस मनोरंजन के अंदर दाखिल हो रहे हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाजमी लाइक करें, कमेंट दें। ये देखें, ये स्टॉल लगे हुए हैं शूज़ बॉक्स वगैरह के, ये देखें शोल्डर की बड़ी बारी भी पहले आवे ते फुल चुक भी ना होवे लगी है। इस तरह रंग के दारा ते लाल हो गए पत्तियां तेरे भी लाल हो गए गाने ये रेगुलर अंडों वाले के लिए 1200 रुपये में और पट्टी के लिए 800 रुपये में। और आपको सामने नजर आ रहे हैं ये 1200 रुपये में। अपने बच्चों ने खिलाओ आज के अच्छे पियो बच्चों का दूध पियो बच्चों को नैन पियो बच्चे जान तेज बाहर का गाड़ी लोगों का ताकत छोटा ग्लास पियो बड़ा ग्लास पियो इस बार पियोगे इंशाल्लाह पगड़ी वाला ग्लास अंदर सुखे पत्थर पानी के हरिया होले चल जाते हैं ताकि पीछे से किसी क्या ना हो पानी रेड आइस घर भी आए ठीक हो गई होते मैं मिलूंगा इसलिए वो पठाना ये नाम मार के ना यूट्यूब चैनल पे ये अंदर ये सारे परिंदे नहीं वीडियो में पहले पाएगा काले मोती ने अपने नाम पे झंडे गाड़ के आते
नहीं जी महफल में दिलदार चंगे लग बढ़िया बढ़िया जगह तो मिल जाना छोटा ग्लास पियो बड़ा ग्लास पियो बड़ा ग्लास पूरी टीका करें, स्किप मत किया करें। अल्लाह हाफिज़।